हेलो दोस्तों, आज ही हमारे पास एचपी का एक लैपटॉप आया है। इसमें एक प्रॉब्लम क्या है अभी देखते हैं। देखिए, जैसे ही हम इसको ऑन करते हैं तो ऑन करने के बाद इसमें एक अजीब तरह की आवाज़ आती है। हमें इस आवाज़ के बारे में देखिए ज़रा, ये आवाज़ सुनिए आप। इस तरह की एक आवाज़ आती है। अब इस आवाज़ को ठीक करने के लिए हमें इसके, जहाँ तक लगता है कि इसके फ़ैन में प्रॉब्लम हो सकती है, हम इसको खोल के इसके फ़ैन को चेक करते हैं। ये देखिए, सारे स्क्रू खोलने के बाद अब हम सबसे पहले ये कीबोर्ड वाले सारे ये ऊपर के पार्ट से खुलेगा। सबसे पहले हम कीबोर्ड को निकाल देते हैं और फिर हमने इसके भी सारे स्क्रू खोल दिए हैं। तो उसके बाद आप देख सकते हैं, इसको हम साइड रख देते हैं। आप देखिए, ये है हमारे पास फैन। अब हमें इसको खोल कर यहाँ पर इसकी डस्ट क्लीन कर देनी है, तो हमारा काम हो जाएगा। ये देखिए, हमारे पास ये फैन है। हम इसको ब्लोअर से अच्छी तरह से साफ कर देंगे तो यहाँ से ये बिल्कुल सही हो जाएगा। इसको हमने अब ब्लोअर से पूरी तरह से साफ कर दिया है। अब ब्लोअर से साफ करने के बाद ये देख सकते हैं आप इसको, अब हमें सारी केबलें वापस लगा देनी है। जैसे हमने इसको भी यहाँ अटैच कर दिया, ये जो हमने केबल निकाली इसको वहाँ पे अटैच कर दिया। अब यहाँ पर ये स्पीकर की केबल है, हम इसको स्पीकर की केबल को भी वापस इसकी जगह पे अटैच कर देते हैं। अब हम ये केबल को भी इसकी जगह पर अटैच कर देते हैं। ये देखिए, ये वाली केबल भी अपनी जगह पर यहाँ पर अटैच हो चुकी है। अब इसके अलावा हमारी यहाँ पर कोई केबल अटैच नहीं है। अब दोबारा चेक किए देते हैं। अब इस केबल को इसकी जगह पर सेट किए देते हैं। अब हम बाकी अपर पार्ट को वापस इसकी जगह पर लगा देते हैं। ये सेट करने के बाद हम ये केबल इसकी जगह पे इस केबल को इसी से सेट कर दिया। इसको भी यहाँ पर, अब हम यहाँ पर इसके 2 स्क्रू थे उनको टाइट कर, हम कीबोर्ड बाद में लगा के चेक करेंगे। पहले हमने इसको, अब हमने इसको वापस लिटा लिया। अब जो केबल हमने निकाली थी इनको वापस लगा देते हैं। सबसे पहले हम कनेक्शन को लगा देते हैं, जो कि क्या कहते हैं, ये होता है नेटवर्क के लिए, जैसे वाईफाई के लिए और ब्लूटूथ के लिए।
इन दो चीज़ों के लिए नेटवर्क लगता है। अभी हम इसके भी स्क्रू वापस टाइट कर देते हैं लगाकर इसको अच्छे से। अभी देखिए इसको भी हमने वापस अच्छे से चेक कर लेते हैं। अब हम लगा देते हैं कि जो बचे हुए जो छोटे मोटे 1-2 स्क्रू बचे हुए हैं उनको भी अभी हम वापस लगा देते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हार्ड डिस्क वापस अपनी जगह पर लगा के सारे स्क्रू इसके भी टाइट कर देते हैं। अब सारे स्क्रू टाइट करने के बाद सबसे पहले हम बैटरी डालकर इसको चेक कर लेते हैं क्या ये सही हुआ है या नहीं। अब हम इसको घुमा लेते हैं। ये सारा अब हमने दोबारा सेट कर दिया है। अब हम इसकी पावर ऑन करके देखते हैं क्या ये ठीक हुआ है। ये देखिए ऑन हुआ है, फैन चला है। लेकिन अभी देखना अभी कुछ साउंड आ रहा है, लेकिन पहले से ये साउंड कम है जैसे पहले आ रहा था। अगर हम इसको थोड़ा सा सेट भी करें तो अब देखना आवाज़ में कुछ डिस्टरबेंस ये बॉडी में टच होने की वजह से आ रहा है। तो हम इसको दोबारा बॉडी को सेट कर सकते हैं या फिर फैन बदल के भी इसको ठीक कर सकते हैं। अभी मेरे पास फ़ैन नहीं है तो हम इसको बाद में चेंज करेंगे। लेकिन अगर आप लोगों की में कुछ दिक्कत आती है या तो आप फ़ैन चेंज कर दो या दोबारा बॉडी को सेट कर दो तो आपका काम हो जाएगा।